लेकिन दोस्तों कास्टिंग करने से पहले आपको यहाँ कवर ब्लॉक ज़रूर यूज कर लेनी चाहिए, क्योंकि अगर आप कवर ब्लॉक नहीं यूज करेंगे तो फिर आपका जो रोड़ी है वो नीचे तक नहीं जा पाएगा, और नीचे से जब आप अपना शटरिंग खोलेंगे तो आपको वहाँ पे बहुत सारे यहाँ हनीकॉम्ब देखने को मिलेंगे, यानी बहुत सारे आपको वहाँ पे सरिया दिखाई देगा, नीचे से एक्सपोज होगा, जो बाद में आपको वहाँ पे मॉइस्चर की वजह से जंग लग जाएगा और आपका जीना कमज़ोर हो जाएगा, सरिया रस्ट होने लगेगा। तो कास्टिंग से पहले आपको कंक्रीट कवर ज़रूर यूज कर लेनी चाहिए। वहीं दोस्तों कास्टिंग करने के बाद उस पर यहाँ पे ईंटे का, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, स्टेप चढ़ाया जाता है। तो दोस्तों ये अपना पैसा बचाने के लिए और लोग ऐसे ईंटों का स्टेप चढ़वा लेते हैं और अलग से